लाला हरदौल ओरछा के राजा जुझार सिंह जी के छोटे भैया, जो तो अपन जानते ही हो कि राजा जुझार सिंह जी और हरदौल अपन दो ही कुंवर हते महाराजा वीर सिंह जी देव के। महाराज वीर सिंह के बाद ओरछा की गद्दी मिली जुझार सिंह जी का। लाला हरदौल अपनी भौजाई और भैया का बिल्कुल मताई बाप की तरह प्यार करते, उनका पूजते, उन्हें पूर्ण आदर देते और धीरे धीरे हरदौल जी की प्रतिष्ठा राज में बढ़त जा रही थी। लेकिन उनके राज में हते कछु चाटुकार, कछु स्वार्थी, जिनसे हरदौल की जब प्रतिष्ठा देखी न गई और उनने राजा जुझार सिंह के माने हरदौल के बड़े भैया के कान भरे, तरह तरह की बातें उनके मन में कहीं। और सबसे ज्यादा गलत बात यह थी कि उनने जे कान भरे कि लाला हरदौल अपनी भौजाई से खां गलत चाहत हैं, उनसे गलत प्यार करत हैं। तो राजा जुझार सिंह ने उनकी बात मान के रानी खां जो आदेश दो कि अगर तुम्हारो हरदौल से प्यार सच्चो है, तुम उखा अपने लड़का की तरह चाहती हो तो उखा जहर दो, नहीं तो हम तुम्हारो प्यार गलत मान है। यही कहानी का हम और आगे की तरफ बढ़ा रहे हैं और जब कथा व्यथा अपन का सुनवा रहे हैं हम भैया देश राज पटेरिया की आवाज में। तो सुनो अपन। चुगलन ने चुगली करी भरे जुझार के कान और लाल जहर दिलाए के लय हरदौल के प्राण। वैसे चुगलखोर कैसा होता है हम बताएं आपको। सूरवीर चूक जात अपनी कमानों से, नारशीस चूक जात कुपथ के ठहराने से। वृक्ष को चढ़ैया कबहू वृक्ष हु से चूक जात, नदी को तैरैया कबहू चूकत तैराने से। कि पंडित पर चूक जात राज न्याय चूक जात, नाई चूक जात खास छुरा के चलाने से। कहत कवि रामाधीन बड़े ज्ञानी और ध्यानी चूक जात, पे एक नहीं चूक चुगल चुगली चलाने से। जा बात संवत 1684 की है। हरदौल की आयु 23 वर्ष की थी उस समय और बसंत पंचमी को दिन हतो। लेकिन हिदायत खां ने जुझार सिंह राजा भर दो और उनको परिणाम जो निकलो के जुझार सिंह घरे आए और अपनी धर्म पत्नी से बोले कि तुम हरदौल हां जहर खिला दो। बाप बोलिए आप क्या कह रहे, इसे आप हरदौल खां जहर काहे देवाओ चाहत भी। बोले बस जौन बात हम कह रहे बा करो, नहीं तो तुम हरदौल से गलत प्रेम करती। तो देखो धर्म स्नेह ओ भयमत घेरी, भईगत सांप छचूंदर केरी। बा बेचारी रानी धर्म संकट में फंस गई और वे हरदौल खां जहर देने पड़ो। तो उन्हें क्या करो कि अवेलो बुंदेलों का नाम जगत में फैलो हतो तमाम। ओ अगर आज भैया हां जहर खिला दो तो आज से हो जे हो बदनाम। अरे क्या मत मारी करता ओ छोटे भैये जहर दिला रहे, आज मेरे भरतार रोए रही रानी है, एक मन ठानी है। बोली कि देखो हम जानत हैं तुम अपने मन से नहीं कह रहे, लेकिन चुगलन ने चुगली कर कर के कर दो दिल काला। सो कहते हो हरदौल लला खां देव जहर प्याला। और राजा करत तुम ऐसे खोटे काम, कहां तक हो अच्छा अंजाम, एक दिन हो जे हो बदनाम।
अरे क्या रूठ गया करता, और छोटे भैये जहर दिला रहे, आज मेरे भरतार रोए रही रानी है, एक मन ठानी है। इतने में हरदौल आए, बोले भाभी हमें खाना लाओ। चलो बेटा। ओ कालकूट बिस्कुट हलाहल भर दो है प्याला, कालकूट बिस्कुट हलाहल भर दो है प्याला, और थाली परस दई आगे खा कहो जे ओ लाला। और रोज सामने बैठ के जब भोजन कराती तब आंचर की हवा करती थी, लेकिन ऊदना नयन से असुआ डार रही, स्वयं को वो धिक्कार रही, शीश धरनी में मार रही। तभी यह भाभी दशा निहार, और थार छोड़ लाला भौजी संग रो रहे आंसू डाल, रोए रही रानी है। बोले भाभी आपसे भैया ने कछु कही है का जो ना आप रो रही? बोली लाला भैया ने तो कही और बहुत बड़ी बात कही। अरे बोले काम दो भाभी, बड़े भैया हैं। बोली हाँ लाला। जेठे भैया दिल के कारे, जेठे भैया दिल के कारे, टेक कठिन ठानी, और दोष लगाओ मोरे संग में एक ना मानी। ओ लाला जो हम पकवान बनायो है, जहर सब में मिलवायो है, जो लाला थार जो आयो है, गिरी तब खाके धरण पछा, और थार छोड़ लाला भाभी संग, और थार छोड़ लाला भौजी से बोले बचन उचार, रोए रही रानी है। तब देखो आप कितनी अच्छी बात। बोले भाभी आप रो रही, आप कैसे ठाकुर हो भाभी? हम बूंदे लाएं। और अगर बड़े भैया ने कह दी कि हरदौल खां जहर खबा दो, तो उनने तो हमें पालो है, पाल पोस के इतना बड़ो करो भाभी। अगर भी कह रहे खबाओ जहर तो खबाओ। पिता तुल है जेठे भैया, पिता तुल है जेठे भैया, आज्ञा में पालूं, और विस्मय भोजन अवश्य करूंगा, वचन नहीं टालूं। और भौजी धारो मन में धीर, भौजी धारो मन में धीर, सच्चे हम बुंदेला वीर, जहर खा हंस के तजे शरीर। और अगर आज भैया के कहवे से हम जहर खा लें भाभी, तो धर्म की
होगी जय जयकार और नाम अमर होगा मेरो भाभी गुण गाहे संसार रोए रही रानी है। बहुतों को भाभी ने कि लाला तुम जहर ना खाओ, तुम्हें हमारी कसम ही में मर जाओ लाला, तुम तोड़ते ही मर जाओ। बोले भाभी अगर भैया ने कह दी तो कोनो कीमत पे जहर हम छोड़ नहीं सकते। फिर और शंका मानी नहीं काल की मर के वो जी गो, शंका मानी नहीं काल की मर के वो जी गो। और बूंदे लाला मत वाला जहर प्याला पी गो। किया है गट गट विष का पान तजे लाला ने पल में प्राण। ये चंचल गाथा बनी महान और महलन मच गो हाहाकार। और नगर और छा के नर नारी रो रहे आंसू डार, रोए रही रानी है एक मन ठानी है, रोए रही रानी। रोए रही रानी है एक मन ठानी।